अस्सलामुअलैकुम। पेट्स चैनल में आप सभी का इस्तकबाल है। आज की टॉपिक है बजीज में मेल और फीमेल कैसे मालूम करें, मेल बड़े में और पट्ठों में कैसा मालूम करें। देखिए हम बताते हैं। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये दो बजीज हमारे हाथ में है। दो बजीज में आप बोलेंगे इसमें मेल फीमेल कौन सा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसकी ब्लू नोट है वो मेल है। ये है बड़ा पट्ठा हमारा जोड़े वाला ब्रीडिंग पेयर, और ये एक जो नर है ये भी मेल है। इसकी आप नोट देख सकते हैं, ब्रिंजॉल कलर की है लाइट, ये भी मेल है। जैसे कि हमने देखे मेल देख लिए, और अब यहाँ पे देखिए ये फीमेल्स है यहाँ पे पट्ठा। और अब आप इसमें बोलेंगे इसकी ब्लू नोज है, तो जहाँ ये जो मादी है इसका जहाँ पे जो नाक के होल्स है, इसके नाक का देख सकते हैं यहाँ पे नाक के सुराखों का सफ़ेद सफ़ेद राउंड राउंड है, ये है फीमेल। और यहाँ पे इसकी नोज क्या है, पूरी वाइट है, फुल वाइट, ये भी फीमेल है। ये पट्टी में है और ये ब्रीडिंग पेयर की मादी है, बड़ी मादी। आसान तरीका है मेल और फीमेल मालूम करने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़।